हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। मैं डॉक्टर वैशाली जैन आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मेरे अपने यूट्यूब चैनल पर। फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे एक बहुत ही कॉमन विंटर कंप्लेंट के बारे में जो हर कोई और हर किसी को बहुत आसानी से इफ़ेक्ट कर जाती है। जी हाँ, इस कंप्लेंट का नाम है कॉफ यानी कि खांसी। खांसी आमतौर पर हर इंसान को सर्दी के मौसम में कहीं ना कहीं ज़रूर इफ़ेक्ट करती ही है। तो आज हम इसी कॉफ की होम्योपैथिक मेडिसिन के बारे में डिस्कस करेंगे और देखेंगे कि कितनी लाभदायक है ये होम्योपैथिक मेडिसिन कॉफ यानी कि खांसी को दूर करने के केस में। तो चलिए शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, कॉफ के केस में जो फर्स्ट होम्योपैथिक मेडिसिन सबसे पहले माइंड में आती है वो है एक्वोनाइट। एक्वोनाइट, जी हाँ, नाम नोट कर लीजिए, ACONITE। मैं इसकी पिक्चर भी यहाँ पर दे दूंगी। एक्वोनाइट हम उस कंडीशन में देते हैं जब पेशेंट ठंडी हवा के एक्सपोजर में आया हो, मतलब जो ठंडी हवा है वो सूखी ठंडी हवा के अगर एक्सपोजर में आया हो। पेशेंट को जो खांसी होती है वो सूखी होती है, बहुत ज़्यादा लाउड होती है और पेशेंट गला दबा के खांसने लगता है, इतनी ज़्यादा उसको खांसी होती है और गड़गड़ की आवाज़ बहुत ज़्यादा आती है। तो उस केस में हम एक्वोनाइट सोचते हैं। तो एक्वोनाइट सूखी खांसी और ठंडी हवा के एक्सपोजर में दी जाती है। तो दोस्तों, जो सेकेंड होम्योपैथिक मेडिसिन है वो है हिपरसल्फ, HEPARSULPH। मैं इसकी फोटो यहाँ पर दे दूंगी। हिपरसल्फ उस कंडीशन में दी जाती है जब पेशेंट ठंडी हवा के एक्सपोजर में आया हो और उसका बॉडी का कोई भी पार्ट बिना ढका रह गया और वहाँ पर उसको ठंड लग गई हो। तो सबसे पहले इस कंडीशन में पेशेंट का गला बैठ जाता है और उसके बाद उसको खांसी होने लगती है। ये खांसी सूखी भी हो सकती है और कॉफ यानी कि बलगम के साथ भी हो सकती है। तो इस केस में हम पेशेंट को हिपरसल्फ देते हैं। इसमें बस यही ध्यान रखने वाली बात है कि अगर पेशेंट का कोई भी पार्ट, जैसे अगर आप कहीं बाहर जा रहे हैं स्कूटी पे या फिर बाइक पे आप राइड करके जा रहे हैं और आपके हेड आपका बिना ढका रह जाता है या फिर हाथ आपके बिना ढके रह जाते हैं, तो वो ठंडी हवा के एक्सपोजर में आते हैं, जिसकी वजह से पहले आपका गला बैठ जाएगा और उसके बाद खांसी होगी। और ये खांसी सूखी भी हो सकती है और बलगम के साथ भी हो सकती है। तो इस कंडीशन में हिपरसल्फ एक बहुत ही अच्छी रेमेडी है। हिपरसल्फ को आप 30 पोटेंसी में दिन में 3 बार सुबह दोपहर शाम करके लीजिए 3 दिन तक, और यह आपकी खांसी को बहुत ही अच्छे से रिलीफ कर देगा। तो दोस्तों, जो थर्ड होम्योपैथिक मेडिसिन है विंटर कॉफ के लिए वो है RUMEX, RUMEX। फोटो यहाँ पर मिल जाएगी। दोस्तों, RUMEX में सबसे ज़्यादा खासियत वाली बात है ये है कि इसका जो कॉफ होता है वो ड्राई होता है, मतलब कि सूखी खांसी होती है और पेशेंट को ठंडी हवा बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होती। वो ठंडी हवा को सांस में ले ही नहीं सकता। जैसे ही उसने ठंडी हवा सांस में ली वैसे ही उसको खांसी शुरू हो जाती है। जैसे कि इसमें पेशेंट अगर बेड पे लेटा हुआ है तो अपनी वो पूरी बॉडी को कवर कर लेगा कपड़ों से, ताकि ठंडी हवा कहीं से भी उसको ना मिल पाए। वो अपने शरीर को बिल्कुल गर्म रखना चाहता है, ठंडी हवा उससे बर्दाश्त नहीं होती है। और इसका जो कॉफ होता है वो ड्राई होता है और इसमें जो खांसी होती है वो आधी रात से पहले पेशेंट को ज़्यादा परेशान करती है। हिपरसल्फ के केस में जो खांसी परेशान करती है वो सुबह के टाइम पर ज़्यादा परेशान करती है और RUMEX के केस में आधी रात से पहले खांसी ज़्यादा परेशान करती है और पेशेंट को ठंडी हवा बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होती है। तो इस केस में आप RUMEX 30 पोटेंसी में दिन में 3 बार सुबह दोपहर शाम ले सकते हैं। तो दोस्तों, जो नेक्स्ट होम्योपैथिक मेडिसिन है विंटर कॉफ के लिए वो है स्पॉन्जिया, SPONGIA। फोटो यहाँ पर मिल जाएगा। स्पॉन्जिया एक बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है ड्राई कॉफ के लिए। इसमें इतनी ज़्यादा ड्राइनेस होती है कि पेशेंट का मुंह, गला और लंग्स बिल्कुल ड्राई रहते हैं। वो बताएगा साफ कि मैं बहुत ज़्यादा अंदर से सूखापन महसूस कर रहा हूँ। इसका जो कॉफ होता है, इसकी जो खांसी होती है, वो अगर कुछ मीठा अगर पेशेंट खा लेता है तो उससे बढ़ जाती है, या फिर बोलते वक्त या लेटते वक्त या फिर कुछ भी गटकते वक्त उसकी खांसी बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। और इसमें गड़गड़ाहट की आवाज़ इतनी ज़्यादा होती है क्योंकि पेशेंट में पूरा ड्राइनेस है, इस वजह से उसमें गड़गड़ाहट की आवाज़ बहुत ज़्यादा होती है।
इसकी खासियत ये है कि अगर पेशेंट गर्म पानी या गर्म खाना खाने से पेशेंट को आराम मिल रहा है तो इस केस में स्पॉन्जिया बहुत ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन रहेगी। तो स्पॉन्जिया को आप 30 पोटेंसी में दिन में 3 बार सुबह दोपहर शाम लीजिए और आपकी खांसी को बहुत ही ज़्यादा रिलीफ मिल जाएगा। आइए एक समरी ले लेते हैं चारों मेडिसिन की। जो 4 इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है विंटर कॉफ के लिए वो है एकोनाइट, हिपार सल्फ, र्यूमेक्स एंड स्पॉन्जिया। एकोनाइट में ड्राई कॉफ है और ठंडी हवा के एक्सपोजर से है। हिपार सल्फ में अगर बॉडी का कोई भी पार्ट बिना ढका रह जाता है तो पहले पेशेंट का गला बैठ जाता है और उसके बाद खांसी आने लगती है। खांसी सूखी भी हो सकती है और बलगम के साथ भी हो सकती है। थर्ड मेडिसिन है र्यूमेक्स। र्यूमेक्स में पेशेंट को ठंडी हवा बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं है, वो ठंडी हवा को अपने सांस में ले ही नहीं सकता और इसकी जो खांसी होती है वो ड्राई होती है। दोस्तों जो नेक्स्ट मेडिसिन है वो है स्पॉन्जिया। स्पॉन्जिया में ड्राइनेस बहुत ज़्यादा है और पेशेंट अगर कुछ भी मीठा खा लेता है तो उसके बाद उसकी खांसी बढ़ जाती है और गर्म पानी पीने से या फिर गर्म खाना खाने से उसको आराम मिलता है। तो ये थी 4 बेस्ट होम्योपैथिक मेडिसिन अपनी होम्योपैथी में विंटर कॉफ के लिए। तो अगर आपकी कंडीशन इनमें से किसी भी के साथ भी मिलती है तो आप वो मेडिसिन ज़रूर लीजिए और आपको बहुत ज़्यादा इफेक्टिव रिजल्ट मिलेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ इसको लाइक करिए और कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताइए कि आपके लिए कौन सी मेडिसिन सबसे बेस्ट थी और आपका क्या एक्सपीरियंस रहा है कॉफ के साथ होम्योपैथी में। तो मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और हाँ, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए ताकि नेक्स्ट टाइम जब भी वीडियो आए तो आपको पता लग जाए। थैंक यू, कीप सपोर्टिंग, बाय।